दो स्टार दो। तो दोस्तों, अभी जो आप लोगों ने देखा जो सावन गाड़ी का, तो ये 11-12 गाड़ी टाटा BS6 LP के, तो उसका इंजन से कुछ आवाज़ आ रहा था। तो अभी आप लोगों ने देखा ही होगा। तो अभी उसको हम लोग खोलते हैं और आप लोग को शेयर करते हैं क्या टूटा है उसका। तो जब भी किसी का गाड़ी में कोई भी साउंड आ रहा है तो आप लोग अच्छे से चेक कीजिएगा आखिर साउंड कहाँ से आ रहा है। तो उसका जो फैन का जो पुली है उसका बियरिंग टूट गया ऐसा लग रहा है हम लोग को। तो जहाँ तक हम ये देखिए, फ़ैन को हमने खोल रहा था और रेडिएटर इंटरकूलर उसको भी हमने हटा दिया। और ये टाटा BS6 का जो 3.3 लीटर इंजन था उस गाड़ी में। तो जानकारी अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। और उस इंजन का जो फैन बेल्ट है, जो हमारा स्टीयरिंग मोटर का जो बेल्ट आता है, उसको इसमें एडजस्टर नहीं है, उसको हम लोग इंजन घुमा घुमा के उसको फिट करना पड़ता है और आउट भी करना पड़ता है। और जो मेन बेल्ट है हम लोग का, उसमें एडजस्टर है, उसको आप लोग दबाने से, और ये आप लोग देख सकते हो, इसको अभी दबा के हम लोग निकालेंगे और इसको फिट ऐसे ही आप लोग फिट कर सकते हो। और ऐसे ही मैं आप लोग से जानकारी शेयर करते रहता हूँ किसी भी गाड़ी का जब भी कोई प्रॉब्लम मेरे को मिलता है। तो इस गाड़ी का ड्राइवर साहब का मतलब कहना था कुछ आवाज़ आ रहा है, तो कौन सा पुली से आवाज़ आ रहा था वो हम लोग अच्छे से चेक किया। तो जो फ़ैन का पुली है वहाँ से आ रहा था। तो मैं आप लोग को खोल के दिखाने का कोशिश करूँगा पूरा। और जानकारी अच्छा लगे तो दोस्तों से शेयर कीजिए। और आप लोग जितना मेरे को प्यार दिया और जितना मेरे को, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया। और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। और मैं किसी भी गाड़ी का मतलब BS6 गाड़ी जितना हो सके मैं जानकारी आप लोग से शेयर करते रहता हूँ। और आप लोग भी कमेंट में बताइएगा कोई भी किसी भी गाड़ी का कोई भी प्रॉब्लम, और मैं जितना हो सके आप लोग को जवाब देने की कोशिश करते रहता हूँ। और जानकारी देखिए, कुछ भी हो, हमें किसी भी गाड़ी का जब भी कोई भी काम करे तो हमें सही चीज़ को और खोलना है, मतलब जो ख़राब है उसी को ही खोलना है। तो हमारा कोशिश यही रहता है। और ये देखिए, फैन बेल्ट हम लोग निकल रहा था। तो मैं इसे आप लोग से शेयर करते रहता हूँ। और जो 3.3 लीटर का इंजन इस गाड़ी में, ये आजकल बहुत सारा गाड़ियों में ये इंजन आ रहा है, 11-12, 15-12, BS6, बहुत सारा गाड़ी में ये इंजन आ रहा है। तो इसका देखिए, जो स्टीयरिंग मोटर का बेल्ट आउट किया और अभी जो मेन फैन बेल्ट है उसको हमने आउट कर लिया। और ये देखिए, ये जो पुली है, फैन का जो पुली होता है हमारा, ये बहुत हिल रहा है, मतलब उसका बियरिंग ही टूट गया। तो अभी इसको खोलते हैं और हम आप लोग को दिखाने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, जब भी किसी भी गाड़ी का काम करें आप लोग, तो अच्छे से चेक कीजिएगा कौन सा चीज़ ख़राब है। तो इसको भी हम लोगों ने मतलब चेक किया, तो इसका देखा तो ये जो पुली का, बाकी सब पुली सही था हमारा, जो एग्जस्टर पुली भी हमारा सही था, और जो स्टीयरिंग पुली बाकी सब सही था इसमें। तो इसका ही आवाज़ आ रहा था। तो हमने पहले आप लोग को दिखाया था गाड़ी जब हमने स्टार्ट किया, आप लोगों ने देखा होगा। तो वहाँ से ही आवाज़ आ रहा था। तो ज़्यादा हमने, ड्राइवर साहब जैसे कह रहा था, मतलब बहुत आवाज़ आ रहा था, तो हमने बंद कर दिया और फिर खोलना चालू किया। और अभी ये टाटा जेन्युइन पार्ट्स हम लोग उसके लगाएंगे। और मैं आप लोग को जो खोलने का जो वीडियो है वो मैंने थोड़ा सा कर लिया, और जितना हो सके मैंने आप लोग से जानकारी के लिए शेयर कर दिया। और आप लोग जितना भी प्यार देते हो और मेरा वीडियो में जितना लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते हो, उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रिया। और मेरा कोशिश हमेशा यही रहता है, और कोई भी जानकारी मैं आप लोग से शेयर करते रहता हूँ।
तो ये देखिए उसको अभी हम लोग खोल रहा था, तो ये जो पुली का बोल्ट जो निकलने के बाद ये और 2-3 बोल्ट है उसको निकल लेते हैं तो पूरा पता चल जाएगा हम लोग को। तो यही कोशिश रहता है हमारा, और जितना हम काम करेंगे उतना सीखेंगे, तो मेरा कोशिश ये रहता है। और ये देखिए जो फैन का पुली निकलने के बाद ये बहुत हिल रहा है, ये यही खराब। तो ये तो हमने जहाँ तक हमने इसको देखा है वो बियरिंग जो है उसका चेंज करने का भी मतलब कोई सिस्टम नहीं है। दूसरा मतलब हमने कोशिश किया उसको, फिर ये बहुत मुश्किल है, तो इसलिए हमने सोचा था बियरिंग डाल देंगे इसमें, फिर नहीं हुआ, तो मुश्किल है, फिर हो जाएगा। तो फिर हमने इतना जल्दबाजी में मतलब उसको जल्दी में उसको काम करना था, तो हमने वो टाटा जेन्युइन लेके तो इसमें डाल दिया। तो इस बोल्ट को अभी हम लोग खोलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। तो जितने भी भाई मेरा चैनल को सब्सक्राइब किया और मेरा जो चैनल का बेल आइकन है उसको भी आप लोग दबा लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई नए जानकारी आप लोग से शेयर करूं तो आप लोग के पास जाए और आप लोग देखें, और आप लोग ऐसे ही मेरे को सपोर्ट करते रहिए। और ये देखिए उसका अंदर का जो बियरिंग है पूरा टूट गया, ये जो प्लेट जो आता है बियरिंग का सब निकल गया, तो इसका कारण बहुत साउंड आ रहा था। और ये देखिए रेडिएटर, इंटरकूलर सब कुछ हमने पहले ही खोल लिया। तो अभी ये टाटा जेन्युइन हम लोग लगाएंगे, और ये गाड़ी आप लोग देख सकते हो फेज 2 का 11-12 LP के, और ये हमने नया ले लिया, और थोड़ा बहुत जानकारी हमने आप लोगों से शेयर कर दिया, और फिटिंग भी आप लोग सेम ही, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग आराम से कर पाओगे। और जय हिंद जय भारत, और फिर मिलेंगे कुछ नए जानकारी के साथ, और ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहिए और ऐसे ही प्यार देते रहिएगा। और किसी भी भाई को कोई भी दिक्कत हो आप लोग कमेंट कीजिएगा, मैं जवाब देने का कोशिश करूँगा। और थैंक यू।